गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट तालुका आलंद चिंचोली कमलापुर और आसपास के खेतों में सोयाबीन उड़ीद मूंग के फसलों में कीट लगने की वजह से हजारों एकड़ खेतों में फसल खराब हुई है, जिससे किसानों का लाखों रुपयों का नुकसान हुआ है। किसानों की फसल खराब होता देख आलंद कांग्रेस एक्स एमएलए बीआर पाटिल ने बीजेपी गवर्नमेंट से किसानों के नुकसान की भरपाई करने का डिमांड किया है। बीआर पाटिल ने कहा, जिस तरह कीड़े फसल खराब किए हैं, इसमें सबसे बड़ी लापरवाही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स की है। अगर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लोग किसानों को इन कीड़ों से चौकन्ना करवाते तो आज इतना बड़ा नुकसान ना होता। इन कीड़ों की वजह से किसानों का नुकसान हुआ देख एग्रीकल्चर मिनिस्टर से बीआर पाटिल ने गुलबर्गा विजिट कर हालात का जायजा लेने की मांग करते हुए किसानों को मुआवजा देने का मुतालबा किया है। इस साल जो सोयाबीन और उड़ीद मूंग बोए थे, एक अजीब कीड़ा आके सब नुकसान किए हैं। आलंद कमलापुर चिंचोली तालुका में ज़्यादा नुकसान किया है। इसके बारे में अभी तक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वाले इधर कुछ देखे भी नहीं, इसके बारे में कुछ किसानों को जागृत करने का काम भी नहीं किया। तो कम से कम आलंद तालुका में 6,000 से 8,000 एकड़, कमलापुर में 6,000 एकड़ और चिंचोली तालुका में 8,000 एकड़ में ये नुकसान हुआ है। उसके लिए हम डिमांड करते हैं, मांग करते हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्टर तुरंत गुलबर्गा आके किसानों के बारे में यहाँ के अफसरों के साथ मिल के बैठ के और साइंटिस्टों के साथ मिल के क्या करना, इसको कैसा कंट्रोल करना, ये काम करना। अब तो नुकसान तो जो होना था हो गया, तो सरकार से हम मांग करते हैं एक एकड़ के लिए 12,000 रुपया ये मुआवजा उनको देना चाहिए, ये हम डिमांड करते हैं। जीएसटी का तो इस देश के गरीबों के ऊपर एक बड़ा अन्याय है और छोटे छोटे व्यापारियों को पूरा मतलब निकाल के फेंकने का काम है। ये मोदी सरकार जो है बड़े बड़े उद्योगपतियों के लिए, व्यापारियों के लिए ये सहूलत देने का काम किया है। जीएसटी तो इस देश को बर्बाद करेगा। कीड़े का नाम कन्नड़ में बोलते हैं बसवन हुड़ा और शंख धुड़ा, दो नाम बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं डिपार्टमेंट वाले क्या मुझे मालूम नहीं। ನಮ್ಮ ಪ್ರಶ್ನೆ ಏನಂದ್ರೆ ಮಳೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಬರುವಾಗ ಬೆಳೆ ನಾಶ ಆಗುವಾಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು? ಹಾ ಹಾ, ಅದಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಕಾಣ. ಬಿಸಿಲು ಬಿದ್ರೆ ಸಾಯ್ತಾವ, ಬಿಸಿಲು ಬಿಡದೆ ಇದ್ರೆ ಸಾಯಲ್ಲ. ಹೇಳ್ರಿ ಚಲೋ.